शाही सदरी वैसरी अमरी वहन सारी फौरी अम्मा बाईफान वही बिस्मिल्लाहमानी वही معلومات قرآن مقدس کی مبارک آیتیں ہیں جن کا تعلق 28 پارے کی سورہ جمعہ سے ہے. اللہ تعالیٰ سے دعا کیجیے ان آیات کی روشنی میں مختصر سے وقت میں قرآن کی اور مفید باتیں حج کرنے کی توفیق نصیب فرمائے اور ہم سب کو عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. رمضان مبارک کے بعد جو مہینہ آتا ہے اس مہینے کو شوال کہا جاتا ہے اور یہ مہینہ حج کا مہینہ ہے. قرآن کریم میں اللہ فرماتا ہے الحج اشہر معلومات, حج کے مقرر اور متعین مہینے. ہر مہینے میں حج نہیں ہوگا, اللہ نے وہ مہینے متعین کر دیے انہیں میں حج ہوتا ہے. تو حج کے مہینے کتنے ہیں؟ شوال, ذی الحجہ اور ذی الحجہ کے 10 دن. حالانکہ حج تو ہوتا ہے ذی الحجہ میں, مگر اللہ فرماتا ہے یہ حج کے مہینے تینوں مہینے حج کے مہینے. اس سے کیا مطلب ہے؟ مطلب یہ ہے کہ رمضان کے بعد اگر آدمی حج کا احرام مان لے تو اس کے احرام کو مان لیا جائے, اس کا احرام معتبر ہو. اور اگر وہ رمضان میں احرام مان لے حج کے ارادے سے تو وہ گنہگار ہوگا, بدعتی ہوگا. آج کے زمانے میں جب لوگ حج کرنے جاتے ہیں تو بڑی آسانیاں ہیں, تھوڑے سے وقت میں وہ اپنے ملکوں سے اپنے شہروں سے پہنچ جاتے ہیں مکہ المکرمہ. لیکن پہلے زمانے میں یہ صورت حال نہیں تھی. حج اب سے فرض نہیں ہے, بلکہ سن 9 ہجری میں حج فرض ہوا. اس زمانے میں نہ یہ سواریاں تھیں نہ اتنی سہولتیں تھیں, لوگ احرام باندھ لیتے تھے, اونٹوں سے سفر کرتے تھے, پیدل سفر کرتے تھے. لہذا حج کے ایام میں پہنچتے پہنچتے اتنا وقت لگ جاتا تھا, پانی کے جہاز سے بھی اچھا خاصا وقت لگتا تھا. تو اس لیے حج کے مہینے جو ہیں وہ تین ہیں, شوال کا مہینہ, ذی الحجہ کا مہینہ, ذی الحجہ کا مہینہ. ان مہینوں میں ایک خاص عبادت کی جاتی ہے, اس عبادت کا نام ہے حج. رمضان سے لے کر رمضان, شوال, ذی الحجہ, ذی الحجہ, ان مہینوں میں اللہ نے ایسی عبادتیں مقرر فرمائی ہیں جو انہی دنوں میں ہو سکتی, اس کے علاوہ اور دنوں میں نہیں ہو سکتی. جس سے رمضان کے مہینے میں روزہ فرض روزہ صرف رمضان میں ادا ہو سکتا ہے اور کسی مہینے میں نہیں. اسی طریقے سے تراویح کی نماز رمضان کے ساتھ خاص ہے, پورے سال تراویح کی نماز نہیں ہو سکتی. پھر شوال کے مہینے میں حج, شوال, ذی الحجہ, ذی الحجہ, یہ تینوں حج کے مہینے ہیں. حج اگر ہوگا تو انہی مہینوں میں ہو سکتا ہے, اس کے علاوہ اور مہینوں میں نہیں ہو سکتا. یہ شوال کا مہینہ ہے, حج کا مہینہ ہے, اور حدیث میں اس کی بھی بڑی فضیلت آئی ہے. اللہ کے حبیب جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, جو ایمان والا اور ایمان والی رمضان کے پورے مہینے روزے رکھنے کے بعد شوال کے مہینے میں 6 روزے رکھے تو اس کو پورے سال روزہ رکھنے
रखने का सवाब मिलेगा। पूरे साल रोजा रखने का सवाब इस तरह मिलेगा कि हर नेकी का बदला 10 गुना होता है। रमजान के 30 रोजे 300 रोजों के बराबर है और शवाल के 6 रोजे 60 रोजों के बराबर है। साल में 360 दिन होते हैं, गोया कि हर दिन में उसने रोजा रखा पूरे साल उसको रोजा रखने का सवाब मिलेगा। 365 दिन जो साल में होते हैं ये शमसी एतबार से सूरत के एतबार से होते हैं और इस्लाम में दीन के कामों में एतबार चांद के महीनों का है। चांद के महीनों के एतबार से अगर जोड़ा जाए तो साल में 365 नहीं साल में 360 दिन होते हैं। तो जिसने रमजान के रोजे रख लिए और शव्वाल के महीने में 6 रोजे रख लिए, अल्लाह के हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं सिर्फ 6 रोजे रखे और रमजान में तो रख ही जाते हैं, पूरे साल अल्लाह ताला उसको रोजा रखने का सवाब अता फरमाएगा। ये उस सूरत में है। बेहतर तो ये है कि ईद का दिन गुजर जाने के बाद मुत्तसिलन आदमी 6 रोजे और रख ले, लेकिन अगर किसी वजह से वो फौरन बाद नहीं रख सका तो पूरे शव्वाल के महीने में वो 6 रोजे उसे मुकम्मल कर लेना चाहिए। अगर पूरे शव्वाल के महीने में वो 6 रोजे रखेगा महीना खत्म होने से पहले, जब भी उसको पूरे साल रोजा रखने का सवाब मिलेगा। इसी तरह शव्वाल के महीने में ये बड़ा मुबारक, अरब लोग इसे मनहूस समझते थे जमाने जाहिलियत से पहले, हालांकि इस्लामी तालीम ये कोई महीना मनहूस नहीं, कोई दिन मनहूस नहीं, कोई तारीख मनहूस नहीं, कोई लम्हा मनहूस नहीं, सारे दिन अल्लाह ताला के बनाए हुए हैं। उनको मनहूस समझना, मनहूस कहना, नामुबारक कहना ये अल्लाह की जनाह में गुस्ताखी है और बहुत बड़ा गुनाह है और बहुत बड़ा जुर्म है। लेकिन इसी के साथ साथ इस्लाम ने ज़माने जाहिलियत के इन तमाम अकायद की तरदीब की और कहा तमाम दिन बनाए हुए अल्लाह के हैं, लेकिन इन दिनों में बाद महीने नहायत मुबारक हैं, बाद अय्याम नहायत मुबारक हैं और बाद साहतें बड़ी मुबारक हैं। जो मुबारक महीने हैं कुरान ने बताया वो 4 महीने बड़े मुबारक हैं, रजब, ज़िलक़ादा, ज़िलहिज्जा और मुहर्रम। कुरान पर ईमान का मतलब ये है इनको मुबारक समझा जाए, इनको मुबारक कहा जाए और उनमें बरकत वाले काम किए जाएं। मुबारक अय्याम और महीनों में नेकियों का सवाब भी ज़्यादा होता है और गुनाहों का वबाल भी ज़्यादा होता है। तो उम्मुल मोमिनीन हज़रत आयशा सिद्दीक़तुल कुबरा सलामुल्लाहि अलैहा फरमाती हैं, नहीं शव्वाल का महीना मनहूस नहीं। देखो इसी शव्वाल के महीने में निकाह मेरा हुआ है जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से, शव्वाल के महीने में निकाह और शव्वाल के महीने ही में रुख्सती भी हुई। दुनिया में किसी का निकाह इतना मुबारक और इतना कामयाब है जितना मेरा निकाह मुबारक और कामयाब है। मालूम ये हुआ ये जाहिलियत की रस्म थी जिसको उम्मुल मोमिनीन ने अपने अल्फाज के जरिए से जिसकी तरदीद कर दी ताकि उम्मत गलत फहमियों में मुबतला न हो। तो शव्वाल का महीना मुबारक, इसमें अहम तरीन इबादत अंजाम पाती है। इसी तरह शब कद्र की रात मुबारक, इसी तरीके से शब बरात की रात मुबारक, इसी तरीके से ईद उल फित्र का दिन मुबारक, बकरीद का दिन मुबारक, इसी तरीके से अल्लाह ताला हर हफ्ते में इस उम्मत को एक दिन ऐसा अता फरमाता है जो दिन बड़ा मुबारक, और वो दिन आज ही का दिन है। मुबारक महीना भी है और मुबारक दिन भी है। हुजूर पाक अलैहिस्सलाम ने इस दिन को सैयदुल अय्याम फरमाया। इसी तरह अरफे का दिन भी मुबारक है। इमाम अहले सुन्नत मौलाना अब्दुल शकूर फारूकी रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं ईद के दिन से और बकरीद के दिन से और अरफात के दिन से भी अफजल अगर कोई दिन है तो फरमाए वो जुमे का दिन। अल्लाह के हबीब जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि तमाम दिनों में सबसे अफजल तरीन दिन जुमे का दिन है। आपने फरमाया इसी दिन में अल्लाह तबारक व तआला ने हजरत आदम अलैहिस्सलाम को पैदा फरमाया और जुमे के दिन में अल्लाह ताला ने आदम अलैहिस्सलाम को पैदा कर
करके जन्नत में दाखिल फरमाया, और यही वो दिन था दुनिया को आबाद करने के लिए, अपनी अपना खलीफा बनाने के लिए, अपने हुक्मों को दुनिया में धरती पर नाफिज करने के लिए अल्लाह ताला ने हजरत आदम अलैहिस्सलाम को जुमे के दिन ही में उतारा था। हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, और जुमे के दिन ही आपने फरमाया कयामत कायम होगी, फूट फूका जाएगा। आपने फरमाया कि जहन्नम रोजाना दोपहर के वक्त में तेज की जाती है, भड़काई जाती है, मगर जुमे का दिन ऐसा है जिस दिन जहन्नम को दोपहर के वक्त में तेज नहीं किया जाता, दहकाया नहीं जाता। आपने फरमाया जुमे का दिन वो दिन है जिसमें तुम्हारे आमाल, सहाबा को खिताब किया, फरमा तुम्हारे आमाल अच्छे हो या बुरे मेरे सामने पेश किए जाते। अल्लाह के नबी को मालूम होता है कौन मेरा उम्मती चोरी कर रहा है, कौन रिश्वत ले रहा है, कौन सूद खा रहा है, कौन हराम काम कर रहा है, कौन सलात तस्बीह पढ़ रहा है, कौन तिलावत कर रहा है, कौन रोजा रख रहा है, कौन गरीबों की मदद कर रहा है। ये पूरे हफ्ते में आदमी जो अमल करता है वो सारे आमाल आपने फरमाया पेश किए जाते हैं जुमे के दिन मेरे सामने। जाहिर बात है अगर अच्छे अमल कोई करता है, किसी की औलाद करती है, तो माँ बाप खुश होते हैं और सर उनका ऊंचा हो जाता है, और अगर औलाद गलत काम करती है तो माँ बाप का सर शर्म से झुक जाता है, नाक कट जाती है, बहुत तकलीफ होती है, बहुत दुख होता है। जिस तरह माँ बाप को अपनी औलाद के अच्छे आमाल से खुशी होती है और बुरे आमाल से तकलीफ होती है, अल्लाह के पैगंबर अलैहिस्सलाम उम्मत के लिए मिसल बाप के हैं। और हुजूर पाक अलैहिस्सलाम की मुबारक बीवियां उम्मत के लिए मिसल माँ के हैं, और ऐसे आप बाप हैं, अना लकुम मिसलुल वालिद, मैं तुम्हारे लिए बाप की तरह हूँ, हुजूर पाक अलैहिस्सलाम ने फरमाया। और आपको अपनी हर औलाद से, हर उम्मती से इतनी मोहब्बत है, इतनी मोहब्बत है, इतनी सगी माँ और सगे बाप को अपनी औलाद से नहीं होती। कुरान ने कहा तुमने समझा नहीं, अल्लाह फरमाता है अन्नबी औला बिल मुमिनीन मिन अनफुसिहिम वअज़वाजुहु उम्महातुहुम, नबी ईमान वालों से ज्यादा ताल्लुक रखते हैं जितना ईमान वाले अपनी जान से ताल्लुक रखते हैं। जाहिर है हर आदमी को अपनी जान बड़ी प्यारी होती, हर चीज कुर्बान कर देता है जान बचाने के लिए। अल्लाह फरमाता है ईमान वालों को अपनी जान इतनी प्यारी नहीं है जितनी नबी करीम अलैहिस्सलाम को अपना हर ईमान वाला उम्मती प्यारा है। अन्नबी औला बिल मुमिनीन मिन अनफुसिहिम, और जाहिर बात है जब किसी से किसी को मोहब्बत होती है तो उसकी तकलीफ से तकलीफ होती है और उसकी तरक्की से दिल खुश होता है। कुरान पाक में अल्लाह के हबीब अलैहिस्सलाम ने फरमाया, अल्लाह ताला ने फरमाया अजीजुन अलैहि मा अनितुम हरीसुन अलैकुम बिल मुमिनीन रऊफुर रहीम, मुसलमानों तुमने कदर नहीं की अपने नबी। अल्लाह फरमाता है फरमा अजीजुन अलैहि मा अनितुम, जो चीज तुम्हें तकलीफ में डालती है अल्लाह के नबी को बहुत गरा गुजरती है, आपको बहुत परेशानी होती है, मेरा उम्मती परेशान, मेरी उम्मत मेरा फुला उम्मती परेशान। हर उम्मती की परेशानी पर हुजूर पाक अलैहिस्सलाम अपनी हयात तय्यबा में बेचैन हो जाया करते थे। हुजूर अनवर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने और गुजर रहे, और आपके साथ में हजरत अबू हुरैरा रजी अल्लाह अन्हु है, फरमाते मस्जिद नबवी से हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ में निकला, और ये भी बताते कैसे निकले। कहते हैं हजरत अबू हुरैरा कि मेरा हाथ हुजूर पाक अलैहिस्सलाम के मुबारक हाथ में था, मुबारक हाथ में था। कोई अफसर अपने मातहत का हाथ पकड़ के नहीं चलता, कोई पीर अपने मुरीद का हाथ पकड़ के नहीं चलता, कोई बड़ा आदमी अपने मुलाजिम का, अपने नौकर का हाथ पकड़ के नहीं चलता। आप सोचिए अल्लाह की खुदाई में अल्लाह के पैगंबर से भी कोई बड़ा, कितने बड़े हैं आप, कितने बड़े हैं आप, मगर उसके बावजूद अपने सहाबे किराम का हाथ पकड़े हुए हैं, और इस तरह बेतकल्लुफी के साथ आप मदीने की गलियों में चल रहे हैं,
इस बात को बताने के लिए कि देखो रिजर अल्लाह ने जो मकाम दिया है ये अल्लाह के बंदे हैं, इन पे तरस खाओ, इनको इनके साथ ताल्लुक रखो। अल्लाह के पैगंबर अलैहिस्सलाम ऐसा करते क्यों थे? किसी से आप तफरी फरमा रहे हैं, किसी से आप दिन को खुश करने वाली हंसने वाली बात फरमा रहे हैं? आपने फरमा अली तुम खजूरें खा रहे और मीठा तो तुम्हारी आंखें भी दुख रही, और जब आंखें दुखती हैं तो मीठा नुकसान करता है। हजरत अली कह रहे आका जो आंख दुख रही उधर से नहीं खा रहे, जो नहीं दुख रही उधर से खा रहे। हुजूर पाक अलैहिस्सलाम मुस्कुरा रहे। हुजूर अनवर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया हजरत अनस इब्ने मालिक अपने खादिम से 10 साल इन्होंने खिदमत की है हुजूर पाक अलैहिस्सलाम 10 साल, और इससे अल्लाह के नबी की सीरत का अंदाजा होता है आपके अखलाक कितने बड़े थे, कितने ऊंचे थे, कितने ऊंचे। 10 साल के अरसे में क्या कोई बात ऐसी पेश नहीं आई होगी जो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मर्जी के खिलाफ? फातिमा जैसी बीवी, अली जैसा शौहर, फिर भी कभी कभी ऐसे हालात पेश आए कि हजरत अली रजी अल्लाह तआला को हजरत फातिमा से खफा होना पड़ा, नाराज हो गए हजरत अली। मगर उस रहमत तमाम पर कुर्बान जाइए, कुर्बान जाने वालों पर कुर्बान जाइए। 10 साल का खादिम है और बचपना भी है, लड़कपन भी है, मगर अल्लाह के पैगंबर अलैहिस्सलाम ने हजरत अनस फरमाते फमाला आल अली उफ कत्तु, अल्लाह के नबी ने कभी मेरी बात मेरी हरकत को देखकर उफ तक नहीं कहा, उफ भी नहीं कहा। जो काम मैंने कर डाला आपने ये नहीं कहा क्यों तुमने किया, और जो काम मैंने नहीं किया आपने ये नहीं फरमाया क्यों नहीं किया। फरमाते एक मरतबा हुजूर पाक अलैहिस्सलाम ने फरमा अनस जाओ फला सहाबी को बुला लाओ, तो कहा मैंने कहा मैं नहीं जाऊं, मैं नहीं जाऊं। और ये कहने करे ये मैंने कहा मगर दिल में इरादा था जरूर जाएंगे, बचपना है। गए और जाने के बाद अपनी हमजोली के बच्चों के साथ खेलने लगे। हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खुद तशरीफ लाए तो देखा ये खेल रहे हैं, आपने उनकी गर्दन पकड़ी। हमने तुमसे कहा हुजूर मैं जा रहा, हुजूर मैं जा रहा। अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम ने एक लफ्ज इसके अलावा कुछ नहीं फरमाया। आपने एक मरतबा फरमाया या गल हुसैन, अरे दो कानों वाले आदमी, दो कान तो हर आदमी के होते, ऐ दो कानों वाले आदमी जो ज्यादा सुनता है दो कानों वाले आदमी। ये हुजूर पाक अलैहिस्सलाम इस तरह की गुफ्तगू सहाबा के बीच में कभी कभी करते थे। हजरत आयशा सिद्दीका रजी अल्लाह अन्हा की एक खाला थी रिश्ते की, वो आ गई और कहने लगी हुजूर पाक अलैहिस्सलाम से हुजूर दुआ कर दीजिए हम जन्नत में चले जाए। आप मुसलमान को बुढ़िया तो जन्नत में जाएगी, कोई बुढ़िया जन्नत में नहीं जाएगी। अब उन्होंने जारो कतार रोना शुरू कर दिया। आपने हजरत आयशा रजी अल्लाह अन्हा से फरमाया इनसे कह दो बुढ़ापे की हालत में कोई जन्नत में नहीं जाएगा, बुढ़ापे की हालत में जो शख्स बूढ़ा होने की हालत में मरा है वो जवान करके जन्नत में दाखिल किया जाए। हर जन्नती की उम्र 43 साल की होगी, ये उम्र अल्लाह ताला उसको दे के अता फरमाएगा जब हर जन्नती जवान होगा। और खुतबे में आप सुनते हैं क्या अल हसन वल हुसैन सैयदा शबाबी अहल जन्ना, हजरत हसन और हुसैन रजी अल्लाह अन्हुमा जन्नत के जवानों के सरदार होंगे। जन्नत में कोई बूढ़ा ही नहीं होगा तो क्या सबके सरदार होंगे? जब सारे जवान हैं 33 साल की उम्र है और जन्नतियों जन्नत के नौजवानों के सरदार हैं, लिहाजा ये सबके सरदार होंगे? ऐसा नहीं है, इसका ये मतलब नहीं है। अगर ये मतलब हो तो उसका मतलब हो हजरत अली के भी सरदार हालांकि उनके वालिद। अगर ये मतलब लिया जाए तो सिद्दीक अकबर के भी सरदार हालांकि वो तमाम के तमाम अंबिया अलैहिस्सलाम के बाद सबसे अफजल, अल्लाह के पैगंबर के भी सरदार हुए, हुजूर पाक अलैहिस्सलाम भी जवानी के आलम में जन्नत में है, ये मतलब नहीं। फिर मतलब क्या है? आपने हजरत अली से कहा कि देखो अबू बकरी व उमर सैयदा कुहूल अहले जन्ना मा खलन नबीयीन वल मुरसलीन, अबू बकर और उमर जन्नत के बड़ी उम्र वालों के सरदार होंगे।
जन्नत में कोई बड़ी उम्र वाला हो गई, सब तो जवान हो, जन्नत में बड़ी उम्र वालों के सरदार होंगे मगर नबियों के सरदार नहीं होंगे और रसूलों के सरदार नहीं होंगे। क्या मतलब है? जो लोग दुनिया में बड़ी उम्र में अधेड़ उम्र में दुनिया से रुखसत हुए हैं उन सबको जवान करके जन्नत में दाखिल किया जाएगा मगर उनकी सियादत उनकी सरदारी और सरवरी का शरफ किसको हासिल होगा? अबू बकर सिद्दीक को हासिल होगा और फारूक आलम को हासिल होगा। बहुत सारे मौलवी भी इसका मतलब नहीं जानते। ये तहकीक है इमाम अहले सुन्नत मौलाना अब्दुल शकूर फारूक रहमतुल्लाह अलैह की। अल्लाह के नबी फरमाते हैं मगर हद से कोई आगे न बढ़े कि अंबिया भी तो जवान होंगे, अंबिया की उम्र भी अधेड़ उम्र में अंबिया का इंतकाल हुआ है तो इनके भी सरदार होंगे। का चाहे हजरत हसन हो, चाहे हजरत हुसैन हो, चाहे हजरत सिद्दीक और अकबर हो, चाहे हजरत अली मुर्तजा हो, देखो जो मकाम है वहीं पे रखना, आगे न बढ़ना। आपने फरमाया मा खलन नबीयीन वल मुरसलीन, अंबिया के सरदार नहीं होंगे, रसूलों के सरदार नहीं होंगे। एक जगह फरमाया दो पैगंबर ऐसे हैं जिनको जवानी के आलम में आसमान पर उठाया गया, जवानी की उम्र में उनका इंतकाल हुआ। एक हजरत याहिया, उनको शहीद कर दिया गया। एक हजरत ईसा अलैहि सलाम, इनको जिंदा आसमान को उठा लिया गया। और ये दोनों खालाजाद भाई, ये दोनों खालाजाद भाई हैं और अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम ने मेराज की रात में इन दोनों भाइयों को दूसरे आसमान पर देखा और मुलाकात की। आपने फरमाया सही हजरत हसन और हुसैन रजी अल्लाह अन्हुमा नौजवानी की उम्र में इंतकाल करने वालों को कयामत के दिन जन्नत के सरदार होंगे सिवाय दो खाला के बेटों, सिवाय दो खालाजाद भाइयों के। क्या मतलब है? हजरत याहिया भी जवान थे, इसी हालत में शहीद किए गए। हजरत ईसा को भी उठाया गया इसी उम्र में, का ये भी जवानी की उम्र में दुनिया पे रुखसत हुए मगर उसके बावजूद इनके सरदार नहीं होंगे। तो नबी करीम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि उस खातून से इनसे बता दो कोई औरत बुढ़ापे की हालत में जन्नत में नहीं जवानी की उम्र में जाएगी। एक मरतबा हुजूर पाक अलैहिस्सलाम से सहाबा ने अर्ज किया, हुजूर आप भी मजाक करते, आप भी मिजाक फरमाते, या रसूल अल्लाह इन्नका तुदाइबुना, ऐ अल्लाह के रसूल आप ही हमसे इस तरह की गुफ्तगू करते हैं। आपने फरमाया ला अक़ूलु इल्ला हक़्क़ा, मैं तुमसे इस तरह की बात जरूर करता हूँ मगर जो बात मैं कहता हूँ वो झूठ नहीं होती बल्कि 100% सच्ची बात होती। मुसाफिर आ गए और कह रहे अल्लाह के रसूल सवारी का इंतजाम नहीं, सवारी का इंतजाम कर दीजिए। आपने एक सहाबी से फरमाया एक ऊँटनी का बच्चा दे दो। अब वो हैर हुजूर सवारी के लिए मुझे चाहिए, हम बच्चा लेके क्या करें? आप देखो चाहे जितना बड़ा ऊँट हो वो होता तो ऊँटनी का बच्चा है। अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम ये क्यों करते थे ऐसा? इसलिए कि अल्लाह ताला ने आपको जमाल भी सबसे ज्यादा अता फरमाया, कमाल भी सबसे ज्यादा अता फरमाया और अल्लाह ने रोग और जलाल भी आपको सबसे ज्यादा अता फरमाया। ऐसा रोग था आपके चेहरे पर, ऐसा जलाल था आपके चेहरे पर। आपने फरमा नुसर तो के रोक, मेरी मदद की गई है रोक के जरिए से। अल्लाह के पैगंबर एक महीने की मसाफत की दूरी पर है और दुश्मन एक महीने चलने के बाद वहां पर दुश्मन है, इतनी दूरी पर है मगर आपने फरमा मेरा रोग उसके दिल के ऊपर पड़ता। आपके पास एक शख्स आया, एक खातून आई और आने के बाद थरथराने लगे, अजमत के आलम जलाल के आलम। मुझे कोई साहिब हैसियत और दुनियादार बादशाह मत समझो। अलैका सकीना अलैका वकार, अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम को रोग जलाल इतना ज्यादा था जिसकी वजह से हर आदमी हुजूर पाक अलैहिस्सलाम से सवाल भी नहीं कर सकता था, जब ठहर नहीं सकता, नजरें नहीं मिला सकता। जाहिर बात है हजरत अमर इब्न अल-आस रज़ियल्लाहु अन्हु बड़े जबरदस्त सहाबी हैं और ज़हीन तरीन सहाबी हैं। इनकी ज़हानत का बड़ा चर्चा था जमाने जाहिलियत में भी और जमाने इस्लाम में भी। हजरत अमर इब्न अल-आस रज़ियल्लाहु ताला अन्हु, उनसे किसी ने पूछा हुजूर पाक अलैहिस्सलाम को आपने देखा है,
और हमने तो देखा नहीं, हमने सुना है। आपने तो आंखों से देखा है, लाहिर है एक आदमी सुने किसी के बारे में और एक आदमी आंखों से देखे, दोनों चीजें बराबर होती है? बराबर नहीं होती। मूसा अलैहिस्सलाम ने सुना कि मूसा तुम यहां हो, कौन दूर पे आए हो और तुम्हें पता है तुम्हारी कौम गुमराह हो गई, बछड़े की पूजा करने लगी। मूसा अलैहिस्सलाम को हम तो हुआ बहुत ज्यादा, मगर इतना नहीं हुआ जितना मूसा अलैहिस्सलाम जब वापस आए और कौम को बछड़े की पूजा करते हुए देखा। रूह जलाल का आलम यह था मूसा अलैहिस्सलाम की, जो तौरात की तख्तियां थी जल्दी से जमीन पर रखा और उस तरह रखा जैसे लगे कि डाल दिया हो हमारे गुस्से, और अपने भाई मूसा अलैहिस्सलाम के बड़े भाई उम्र में पैगंबर हजरत हारून अलैहिस्सलाम उनकी दाढ़ी पकड़ ली, सर के बाल पकड़ लिए, ये तुमने किया क्या, तुमको नायब खलीफा बना के गए, तुमने कुछ नहीं किया, यानी शिद्दत गज़ब का यह आलम है। वो कहने लगे भाई आपने कहा था कोई ऐसी बात ना करना, बनी इसराइल में तकलीफ हो जाए, मैंने इनको मना किया, इन्होंने मुझे कमजोर समझा और करीब था ये मुझे कत्ल कर देते, इसलिए मैंने इनको तंबीह जरूर की थी। मूसा अलैहिस्सलाम फौरन अल्लाह से माफी मांगने लगे, अल्लाह मेरे भाई को माफ करा, मुझको भी माफ फरमा। तो सुनने के बाद वो कैफियत इतना गुस्सा नहीं आया जितना गुस्सा मूसा अलैहिस्सलाम को कब आया, जब अपनी कौम को बुत परस्ती करते हुए बछड़ी की पूजा करते हुए देखा। एक है किसी चीज को सुन लेना और एक आईन मौके के ऊपर मौके वारदात पर उसको देख लेना, दोनों में बहुत बड़ा फर्क होता है। तो कहने वाले ताबई हैं जिन्होंने सहाबी को तो देखा है मगर अल्लाह के नबी को नहीं देखा। ऐ अल्लाह के पैगंबर के सहाबी आपने देखा है हुजूर को, हमने देखा नहीं। आपसे सुनना चाहते हैं हुजूर पाक अलैहिस्सलाम का चेहरा कैसा था, बड़े फकीर बलीग थे हजरत अमर इब्न आस, उनकी तकरीरें उनके खुतबे मशहूर हैं। हजरत अमर इब्न आस रजी अल्लाह अन्हु क्या जवाब देते हैं वो सुनिए। कहले मियां बता तो हो सकता है आपके चेहरे की कैफियत जिसने गौर से देखा हो, जिसने गौर से देखा हो, अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम को गौर से कभी देखा ही नहीं, अंदर से दिल तो ये चाहता था आका की जियारत करते रहे, खूब गौर से देखें, लेकिन किसमें हिम्मत थी, कहां आंखों में इतनी ताक थी, ऐसा जलाल था आपका और ऐसा रोब था आपके चेहरे अनवर पर, आप देखे चेहरे अनवर कहां उसकी मजाल, आप देखे चेहरे अनवर कहां उसकी मजाल, और दिल का ये तकाजा है बराबर देखिए, दिल अंदर से चुटकियां लेता है जियारत करो, और आंख में इतनी ताबो ताकत नहीं कि आपके चेहरे अनवर को देख सके, निगाह वक्त नहीं चेहरा आफ्ताब नहीं, वो आदमी है मगर देखने की ताब नहीं, इतना रोग और जलाल था। जाहिर है जिसके चेहरे पे इतना रोग और जलाल हो उससे मसला को कैसे पूछे, मशवरा कैसे करे। अल्लाह के पैगंबर अलैहिस्सलाम सहाबा को करीब करते थे, इस तरह की गुफ्तगू को फरमाते थे ताकि उनकी हिम्मत बढ़े, हौसला हो, दीन की बात वो पूछ सके। इसी तरह इसी यही उन्वान है और यही वजह है अल्लाह के पैगंबर मस्जिद नबवी से निकले हैं और अबू हुरैरा भी साथ, और क्या कह रहे हैं, इस तरह निकले हमारे आका कि मेरा हाथ हुजूर के हाथ में है, बेतकल्लुफी के साथ पकड़ लिया और चले जा रहे हैं। अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम फरमाते हैं आगे चले मदीने के बाहर देखा एक आदमी बड़ा खस्ता हाल, बड़ा परेशान, चेहरा भी कुछ कह रहा है उसका, कपड़े भी उसके कुछ बता रहे हैं। अल्लाह के पैगंबर ने देखा तो बेचैन हो गया। ये है नबी का तारुफ, ये है नबी का उम्मती से ताल्लुक, किसी को बेचैन देखी नहीं। कुरान कहता अजीम आने तुम, अल्लाह के नबी को खलती है वो चीज, गरम हो जाती है जिससे तुम्हें तकलीफ हो, तुम्हारा रोंगटा भी खड़ा हो जाए, तुम्हारे पैरों में कांटा भी अगर चुभे, अल्लाह के नबी को अगर मालूम हो जाए तो अल्लाह के नबी को तकलीफ और अजियत होती है। हजरत अबू हुरैरा फरमाते हैं हुजूर पाक अलैहिस्सलाम मुतवज्जे हुए और आपने कहा क्या बात, बहुत दुबले बड़े परेशान, ऐ अल्लाह के रसूल पर्दे के बोझ से दबा हुआ और गमों ने मेरा यह हाल कर दिया। आपने फरमाया हम तुम्हें उसका इलाज बताते हैं, एक कलमा तुम्हें सिखाते हैं, अगर तुम इसको पढ़ोगे अल्लाह कर्जा भी अदा कर देगा और तुम्हारे गमों को भी दूर कर देगा।
बलाया रसूल हुजूर बता दीजिए फिदा का भी वो उम्मी मेरे माँ बाप आपका कुर्बान हो जाए। आपने फरमाया तुम ये कलमा पढ़ा दो तवक्कलतु अलल हय्यिल लज़ी ला यमूत अल्हम्दुलिल्लाहि लज़ी लम यत्तखिज़ वलदा ولم يكن له شريك في الملك ولم يكن له ولي من الظلم وكبره تكبيرا یہ کلمہ پڑھا دو۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں بتا کے آپ غافل نہیں ہوئے۔ ایک مرتبہ کچھ دنوں کے بعد پھر ادھر سے گزرے تو دیکھا وہ آدمی حشاش بشاش ہے، تر و تازہ ہے، خوش و خرم ہے، اچھی حالت میں دیکھا۔ حضور پاک علیہ السلام نے پوچھا حضور جب سے آپ نے وظیفہ بتایا ہے میں نے اس کو پڑھا، اللہ نے میرے حالات کو بدل دیا ہے۔ اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام اپنی امتی کی پریشانی کو دیکھ کر بے چین ہوئے تھے اور آج اس کی خوشحالی کو دیکھ کر حضور پاک علیہ السلام شاد ہو رہے ہیں، خوش و خرم ہو رہے ہیں۔ یہ دعا کہاں لکھی ہوئی؟ توکلت علی الحی الذی لا یموت، یہ تو حدیث میں ہے۔ اور اس کے آگے جو ہے 15واں پارا سورہ بنی اسرائیل، اس کی آخری آیت الحمدللہ سے پڑھنا ہے۔ یہ وظیفہ بھی معلوم ہو گیا تو میں اور یہ کر رہا تھا اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی خدمت کیا ہے؟ آپ مثل والد کے ہیں، سگی ماں اور سگے باپ کو اولاد کی ترقی سے راحت ہوتی ہے، خوشی ہوتی ہے اور تکلیف سے غم ہوتا ہے۔ آپ کی تو بڑی اولاد ہے، اتنا آتینا کوثر، ہم نے آپ کو خیر کثیر عطا کیا، اتنی اولاد آپ کی ہے اتنی کسی کی اولاد نہیں ہے۔ اولیاء، محدثین، فقہا، جتنے دنیا میں جا چکے آپ کے کلمہ پڑھنے والے قیامت تک پیدا ہوں گے، یہ سب روحانی اولاد ہے جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی، اور ہر ایک سے آپ کو برابر کا تعلق ہے۔ اگر کسی کو تکلیف ہوتی ہے اور کوئی آدمی بدحال ہوتا ہے تو اللہ کے نبی کو دکھ ہوتا ہے، اگر خوشحال ہوتا ہے تو اللہ کے نبی کو خوشی ہوتی ہے۔ اور آپ نے فرمایا یہ زندگی کی بات نہیں ہے، اللہ کے نبی آج بھی تو قبر پاک میں زندہ ہے، قبر پاک میں آج بھی تو آپ حیات ہیں۔ آپ نے فرمایا جمعہ کا دن ان دنوں میں سے ہے جس دن میں امت کے اعمال میرے سامنے پیش کیے جاتے ہیں، اور ظاہر بات ہے جب اچھی حالت امتیوں کو دیکھتے ہوں گے اللہ کے نبی خوش ہوتے ہوں گے، ترقی دیکھتے ہوتے ہوں گے اللہ کے نبی کا دل بڑا ہوتا ہوگا، اور جب اللہ کے نبی تاش کے پتے کھیلتے ہوئے، کم ناپتے کم تولتے ہوئے، نماز کو چھوڑتے ہوئے، گالیاں بکتے ہوئے، جب یہ اعمال آپ کے سامنے پیش ہوتے ہوں گے تو اللہ کے نبی کا کتنا دل دکھتا ہوگا، سوچئے۔ کچھ لوگ کہتے ہیں حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم قبر میں مٹی میں مل گئے، اور یہ وہی ہیں جو کہتے ہم جنتی سیدھے راستے پہ، باقی پوری دنیا گمراہ، سارے بزرگ گمراہ، صحابہ پہلے وہ تو بدعتی تھے، اب بچا کون؟ صحابہ بھی بدعتی، اور یہ کیا ہے؟ پہلے ہمارا نام ہے ہمیں اہل حدیث، ہم نے اہل حدیث، یہ ان کا عقیدہ پوری امت کے خلاف، پوری امت کے خلاف ان کا عقیدہ یہ ہے۔ اللہ کے نبی علیہ السلام قبر پاک میں خاک ہو، اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے جب یہ فرمایا تو فوراً صحابی نے سوال کیا حضور نامہ اعمال آپ کے سامنے پیش کیے جائیں گے، آپ تو مٹی میں مل چکے ہوں گے۔ آپ نے فوراً جواب دیا ان اللہ حرم علی الارض ان تاکل اجساد الانبیاء، اللہ نے زمین پر حرام کر دیا ہے وہ کسی نبی کے جسم کو نہیں کھا سکتی ہے، یہ حدیث میں موجود ہے۔ مگر ہم ہیں اہل حدیث لیکن یہ نہیں مانے، یہ مجبوری نہیں توڑ رہا، پوری امت کے خلاف کئی اتحاد کی ضرورت ہے۔ امت سے اختلاف کون کر رہا ہے؟ امت سے اختلاف کرنے والا کون؟ صحابہ متفق، اولیاء متفق، تابعین متفق، فقہا متفق، چاروں امام متفق، پوری دنیا کے مسلمان متفق، مگر آپ اکیلے ڈیڑھ عید کی مسجد آپ کر رہے ہیں اختلاف۔ وہ کہتے تین طلاق ہے، تین طلاق ہے، آپ کا کہیں ایک طلاق، وہ کہتے تراوی کی 20 رکعت، آپ کہتے نہیں 8 رکعت۔ وہ ساری امت کہتی ہے اللہ کے نبی علیہ السلام قبر پاک میں حیات ہے، اور حضور پاک علیہ السلام و السلام کے جسم مبارک محفوظ ہیں، آپ کہتے نہیں مٹی میں مل گیا۔ آپ سوچئے پوری دنیا کے اندر جمعے کی اذان ہوتی ہے، پوری دنیا کے تمام اہل سنت و جماعت کی مسجدوں میں شیعہ گواہ نہیں ہوتی،
ये जो अजान होती है ना जुमे के दिन, खुतबे से पहले वाली अजान, खुतबे से पहले अजान होती है, एक उससे पहले अजान होती है। राजियों का यहाँ नहीं होती और गैर मुकल्लिदों का यहाँ नहीं होती जो अपने आप को अहले हदीस कहते, वो भी कहते हैं ये बिदअत है और ये भी कहते हैं ये बिदअत। देखिए तो आपके तार मिल कहां से रहे, पूरी उम्मत ने जिसको कबूल किया है और आप उसे बिदअत कर रहे हैं। इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन। मैं अर्ज ये कर रहा था ये तो ऐसी हकीकत है, मुसलमान को छोड़िए यहूदियों को यकीन है, ईसाइयों को यकीन है कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर ईमान नहीं रखते, मगर उनको यकीन है अल्लाह के पैगंबर अलैहिस्सलाम अपनी कब्र पाक में आपका जिस्म महफूज। अगर यकीन ना होता तो नूरुद्दीन ज़ंगी रहमतुल्लाह अलैह के जमाने में वो दो यहूदी मदीने में सुरंग न लगाते। काहे के लिए आपकी लाशी को तो निकालना था और खोदते खोदते सुरंग खोदते खोदते हुजूर पाक अलैहिस्सलाम की कब्र पाक और आपके जसद अतहर के करीब पहुंच गए। आपने फार्म में दिखाया, नूरुद्दीन ज़ंगी ने देखा ये दो नीली नीली आंखों वाले आदमी मुझे तकलीफ पहुंचा रहे हैं, इसे बचाओ। घबरा गया बादशाह, ये भी उसकी खुशनसीबी, अल्लाह तबारक ने उससे ये काम लिया। दूसरे दिन ख्वाब देखा, अपने वजीर से बोलने लगा कि जल्दी कीजिए बादशाह सलामत और मदीने पहुंचिए। पहुंच गए मदीने, ऐलान कर दिया दावत है, हर मदीने का बाशिंदा आ जाए इनाम दिया जाए। एक आदमी आ रहा इनाम दे, कोई बाकी तो नहीं बचा, करे कोई नहीं बाकी बचा, करे नहीं ऐसा नहीं हो सकता, अभी बाकी तलाश करो। दो आदमी हैं वो किसी की दावत में भी नहीं जाते, वो हर वक्त अल्लाह अल्लाह करते रहते हैं और पैसा बहुत बांटते हैं। बाकी ताकतों की ये पहचान है वो पैसा बांटते, हमारे साथ आ जाओ हमारे गैंग में शामिल हो जाओ पैसा बांटते। इस्लाम सच्चा मजहब है, इसको पैसा बांटने की जरूरत ही नहीं। अल इस्लाम यालू वाला योला, इस्लाम बुलंद है, इसको बुलंद किए जाने की जरूरत नहीं। सौ मरतबा गरज हो आके इस्लाम कबूल करो। पैसा बांटते लोगों को खिदमत करते हैं और किसी की दावत में नहीं जाते, नमाज पढ़ते रहते, क्या चलो मुझे नहीं चलो भाई। देखा दो आदमी नजर आए जो फॉर्म में थे वही है। उसके बाद मुसल्ला बिछा हुआ, नमाज पढ़ते हैं, कहा कि बताओ तुम यहां सुरंग कहां खोद रहे हो, नहीं तो नहीं, तो कोई नाम निशानी नहीं है। मुसल्ला हटाया तो पत्थर, पत्थर हटाया तो सुरंग। नूरुद्दीन ज़ंगी खुद दाखिल हुए सुरंग में और वो नाकार हजरत फारूक आलम रज़ियल्लाहु अन्हु की पाए मुबारक तक पहुंच चुके थे खोदते खोदते। हजरत फारूक आलम शहीद हैं, शहीद जिंदा होता है उसका जिन सड़ता गलता नहीं है। कुदाल पड़ चुकी थी फारूक आलम की छोटी उंगली पर, बादशाह ने चूमा, अपना अमामान उतारा, उसको टुकड़े किए और फारूक आलम की उंगली पर पट्टी बांधी और बाहर निकले और सबके सामने उन दोनों की गर्दन उड़ा दी और रोज़े अक़दस के इर्द गिर्द शीशा गिरा दिया ताकि किसी की आइंदा हिम्मत ना हो, कोई आदमी इस तरह की हरकत ना कर सके। तो यकीन तो यहूदियों को भी है, ईसाइयों को भी है, ये कैसे कलमा पढ़ने वाले लोग हैं जो अपने आप को दीनदार कहते हैं और पूरी उम्मत के खिलाफ ये कह रहे हैं हुजूर पाक अलैहिस्सलाम कब्र में मिट्टी हो गई। आप सोचिए, और सबसे बड़े दीनदार भी आप, पूरी उम्मत के खिलाफ काम करना। तो जुमे का दिन बड़ा फजीलत वाला दिन है, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया जुमे के दिन में, वैसे दोपहर में जहन्नम को दहकाया जाता है, जुमे के दिन नहीं दहकाया जाता, और फरमा जुमे के दिन जो मर जाए, मरना तो अपने इख्तियार में है ही नहीं, शराबी भी मर सकता है, जुआरी भी मर सकता है, कोई कम अमल करने वाला भी मर सकता है जुमे के दिन। अल्लाह की रहमत पे किसी को इजारा नहीं है, इख्तियार नहीं है, किसी को गरीब मत समझो, किसी को जलील मत समझो। जुमे की रात में जुमे के दिन में जिसका इंतकाल हो जाए, हुजूर पाक अलैहिस्सलाम ने फरमाया उसकी मौत शहादत की मौत है, और आपने फरमाया वो वकाफितनतुल कब्र,
اللہ تبارک و تعالی اس کو قبر کے عذاب سے بھی بچا لیتا ہے۔ آپ کے روزہ جمعہ کے روز امت کے اعمال میرے سامنے پیش کیے جاتے ہیں، اگر اچھے عمل حضور کے ہوتے ہو ہمارے ہوں گے تو اللہ کے نبی خوش ہوں گے، اور اگر غلط عمل ہمارے ہوں گے تو اللہ کے نبی خفا ہوں گے۔ اپنا خیال نہ کرو، بچوں کو خیال نہ کرو، جس نبی کے صدقے میں کھاتے اور پیتے اور جیتے ہیں، جس نبی کا کلمہ پڑھتے ہیں، اس نبی کا دل تو نہیں دکھانا چاہیے۔ اس لیے جمعے کے دن خاص طور سے درود شریف کا بھی اہتمام کرنا چاہیے۔ حضور پاک علیہ السلام کی خدمت میں بھیجتا جاتا، نیک اعمال بھیجے جاتے ہیں، بھائی کریں گے انشاءاللہ۔ اور بھلی جمعے کے کیا فضائل ہیں، کیا احکامات ہیں، پھر انشاءاللہ حل کیا جائے گا۔ آج اتنا ہی، اللہ ان گزارشات کو قبول فرما، عمل کرنے کی توفیق عطا فرما۔